आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि पबजी में कहाँ पे महिंद्रा ट्रैक्टर रखा हुआ है। हम भी सब जानते हैं इंडिया में महिंद्रा को। और हम लोग जंप करेंगे पुचंकी में ये महिंद्रा का ट्रैक्टर पाया गया है। चलिए देखते हैं कहाँ पे है। और इसके साथ साथ मैं आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स दूंगा कि कैसे आप पबजी खेलें और जल्दी ना मरें। टॉप 10 तक तो एटलीस्ट आए। तो कोशिश करिए जल्दी ना मरने के लिए। सबसे पहले ऐसी जगह ना उतरें जहाँ पर बहुत सारे लोग उतरते हैं, लाइक पुचंकी, स्कूल, प्रिजन। यहाँ पे बहुत सारे लोग उतरते हैं। और हम लोग सबसे पहले देखेंगे महिंद्रा का ट्रैक्टर। यहाँ पर दो ट्रैक्टर हैं और जहाँ तक ये महिंद्रा का ही ट्रैक्टर है। ये देखिए सर, महिंद्रा का ट्रैक्टर है यहाँ पे। और चलिए अब थोड़ा टिप्स एंड ट्रिक्स लेते हैं। हम लोगों का पहला एम होना चाहिए कभी भी कि सबसे पहले गन लो। गन के साथ 4x लो। अगर 4x मिल जाता है तो बस अपना काम हो गया। और मेरे को सबसे अच्छी गन लगती है AKM, जिसको हम लोग अपने ज़माने में AK-47 के नाम से भी जानते हैं। सबसे बेस्ट गन है ये। आप लोग ये ले लो। हर जगह यहाँ पे AKM ही पड़ी हुई है। और एक ट्रैक्टर आपने देख लिया महिंद्रा का। देखिए आते ही गन्स चलने लगी। हाँ, देख रहे हैं बंदा कैसे भाग रहा है उछल उछल के। नई टेक्निक है भागने की है। चलिए, मेरे बंदे को तो किसी ने ठोक दिया है। मुझे भी ना ठोक दे कहीं है जाते ही। कहाँ गए चच्चा? तो ये सारी रही टिप्स एंड ट्रिक्स। आई थिंक ये आपके लिए यूज़फुल होंगी। तो इसी के साथ चलता हूँ।